नमस्ते एंड वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे वेजिटेबल चीज़ पराठा। उसके लिए हमें चाहिए पत्ता गोभी, प्याज, अदरक, मिर्च, चीज़। इन सभी चीज़ों को हमें बारीक कटा हुआ चाहिए। उसमें जाएंगे गरम मसाला, नमक, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और उसको बराबर मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम गेहूँ का आटा नमक डालकर तैयार करेंगे। उसका हम परोठा बनाएंगे और पराठे को हम ग्रीन चटनी के साथ सर्व करेंगे।